अस्सलाम वालेकुम, वेलकम करता हूँ एक और न्यू वीडियो के अंदर। और गाइज़ आज हमारा चूज़ा भी आ रहा है। और आज क्योंकि चूज़े से पहले मैं आपको सारा काम बताऊंगा कि क्या काम करना है चूज़ा लाने से पहले। तो फार्म का मैं आपको विज़िट करवा देता हूँ भाई कि मैंने क्या क्या काम कर लिया है और काम मेरा ओके है या नहीं। और सबसे पहले बात करते हैं फीड की। चूज़े की फ़ीड कौन सी इस्तेमाल होगी, क्योंकि हमारे पास जो है वो लेमन ब्राउन है, तो उसकी फ़ीड जो इस्तेमाल होती है वो लेयर की फ़ीड होती है 11 नंबर। ठीक है, आगे मैं आपको फ़ीड भी चेक करवा देता हूँ क्योंकि 11 नंबर है और ये थोड़ी छोटी फीड होती है। तो बाकी मैं फीड भी चेक करवा देता हूँ, आप फीड भी ये देख लें। और बाकी इस वक्त दिन का टाइम है और पर्दे वगैरह मैंने ऊपर किए हुए हैं, अंदर आपको अंधेरा ही नज़र आ रहा होगा। खैर क्योंकि लाइट वगैरह इसका बटन वगैरह सिस्टम मैंने बाहर ही लगाया हुआ। खैर अभी देखा तो पानी वगैरह मैंने ना भर के रखा हुआ है, ये आपने पहले पानी भर के रख लेना है। और दूसरा बर्तन वगैरह धो के फ्रेश करके रख लिए हैं। और जो मेन चीज़ है ना वो आपको मैंने पिछली वीडियो में मैंने नहीं दिखाई थी, यानी कि उसमें मैंने यहाँ पे बूरा फेंका हुआ था और उसके ऊपर एक कागज़ फेंकना है। और कागज़ क्यों फेंकना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। कागज़ का जो मेन वजह होती है ना फेंकने की, क्योंकि चूज़ा जो होता है वो छोटा होता है और उसको पता ही नहीं होता कि भाई हमने क्या खाना है क्या पीना है, उसे बिल्कुल पता नहीं होता किसी चीज़ का। तो इसलिए फेंकते हैं कि नीचे से बरादा उठा के वो ना खा ले चूज़ा, तो अगर वो चूज़ा खाएगा तो उससे बीमार हो सकता है, इसलिए हम ये कागज़ फेंकते हैं। और 3 से 4 दिन आप फेंकें या फिर हफ्ता तक चला सकते हैं। ये बरादा भी आप देख सकते हैं इसके नीचे। और ये तकरीबन 3-4 दिन चलेगा। बाकी टेम्परेचर इस वक्त जो है वो 28 है इस रूम का। और पट्टी वगैरह जलाएंगे, ये पट्टी पड़ी है अभी, तो ये चालू कर देंगे। तकरीबन जो है ना आपने चूज़ा आने से पहले तकरीबन 10 या 12 घंटे पहले आपने पट्टी चला देनी कि सब ओके है। ठीक है, तो आज शाम को ना चूज़ा आएगा। बाकी पानी वगैरह मेडिसिन वगैरह भी बाहर पड़ी है जो देनी है उनको। तो बाकी ये लकड़ी वगैरह भी रखी हुई है जलाने के लिए, तो बाकी ये विज़िट कर लें। तो बाकी वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। डे 1 में चूज़ा आएगा, तो नेक्स्ट इंशाल्लाह चूज़े की वीडियो आएगी। मुझे दीजिए इजाज़त और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह।